आओ सिर उठो लंगड़े फलाई करके उच्चियां ने गला तेरे यहां आतियां। We started listening Sidhu Moosewala from his So High track. शायद आप सब ने भी उनको उसी ट्रैक से सुनना चालू करा होगा। उनका वो ट्रैक बाकी सभी पंजाबी सिंगर से बहुत अलग साउंड करता था उस टाइम पर। और उसके बाद हमने उनका ट्रैक Just Listen सुना। जिसको सुनने के बाद पता चल गया था कि सिद्धू मूसेवाला कोई सिंपल पंजाबी आर्टिस्ट नहीं है, वो पंजाबी हिप हॉप कर रहे हैं और वो एक पंजाबी हिप हॉप आर्टिस्ट हैं जो कि लिरिकली बहुत ही कैपेबल हैं और बहुत खतरनाक भी हैं। और इसके बाद तो सिद्धू मूसेवाले ने हिट पे हिट ट्रैक्स की लाइन ही लगा दी, जैसे संजू, आओ गप्परू ते केस जेड़ा सच्चे तत्ते, PBX1, किथे आई नी जटदा मुकाबला, दस मैनू किथे आई नी जटदा, मूसे टेप, फैब्रिक रहंदा आखरी करावा कुनी नी, धक्का, चलदा ए धक्का असी तां करदे, चलदा ए धक्का असी तां करदे, लेजेंड, आओ यंगा विच ए दे आउंदी मिठिए ते लाए जड़ा चो आउंदा तेरा यार जी, ओल्ड स्कूल, कुछ उनके रोमांटिक ट्रैक्स भी आए जो कि मेरे पर्सनली फेवरेट हैं। तू दुनिया तो वक्त तैनू ता चुनिया मेरी तेरे उत्ते अख तैनू ता चुनिया ते मैं चंगी आ तैथों दूर हो के तैथों दूर हो के वे मैं चंगी आ मैं थोड़ी तेज आ ओ थोड़ा पौड़ा लाइफ कठे आ बताउणी साडा को लेकिन जो यूथ को ज्यादा पसंद आया उनका स्टाइल वो था उनका गैंगस्टर रैप और गैंगस्टर सॉन्ग्स, या आप कह लो कि उनका गैंगस्टर रूप, जिसकी वजह से वो और आर्टिस्टों से बहुत अलग दिखने लगे थे। यंगस्टर्स उनके ट्रैक अपने पोस्ट पर लगाने लगे क्योंकि सिद्धू मूसेवाला अब कोई नॉर्मल आर्टिस्ट नहीं थे, वो एक फैशन ब्रांड बन चुके थे। जो उनके गाने लगाता था वो अप टू डेट रहता था और जो उनके गाने नहीं यूज करता था वो आउटडेटेड कहलाता था। और जो भी उनके गाने नहीं सुनता था ऐसा लगता था कि वो प्रेजेंट में नहीं जी रहा, वो पास्ट में जी रहा है। हम अपने सेकंड चैनल पे सिद्धू मूसेवाले के ट्रैक पे रिएक्शन बना रहे थे और जैसे ही उनका कोई न्यू गाना ड्रॉप होता था हम वैसे ही रिएक्शन बना के अपने चैनल पे अपलोड कर देते थे। और जो हमें उन वीडियो पे रिस्पॉन्स मिला वो देख के तो हम चौंक ही गए क्योंकि हमें पता था कि सिद्धू मूसेवाले को सुनने वाले तो बहुत हैं, पर ये नहीं पता था कि सिद्धू मूसेवाले के ट्रैक पे रिएक्शन देखने वाले भी इतने ज्यादा लोग होंगे। बाजी के ट्रैक्स में गन्स एंड गैंगस्टर वाइब्स तो होती ही थी, पर जो नई ईपी ड्रॉप हुई थी जिसका नाम था नो नेम और उसमें एक ट्रैक था जिसका नाम था लव सिक, और हमें लगा कि ये भी एक रोमांटिक ट्रैक होगा पाजी की तरफ से। हाँ वो ट्रैक रोमांटिक था पर पाजी का हुक उसमें बहुत ही ज्यादा पावरफुल था। लेकिन वो और ज्यादा हिट करता है जब पाजी की वर्स आती है जिसमें एक लड़की को उनकी फिक्र रहती है। उसमें सबसे खतरनाक लाइन यही है कि जो भी सिद्धू के एनिमीज है वो प्रे करते हैं कि जो भी सिद्धू को गोली मारे उस गोली में उनका नेम हो। और ये लाइन हमें बहुत ज्यादा हिट करी क्योंकि जितने सिद्धू मूसेवाले के फैंस थे और जितने वो सक्सेसफुल थे उतने ही उनके हेटर्स भी बहुत ज्यादा थे। उसके बाद उनका द लास्ट राइट ट्रैक आया जो कि उनका सेकंड लास्ट ट्रैक था जिसमें वो रिस्पेक्ट पे कर रहे थे लेजेंडरी हिप हॉप आर्टिस्ट जैसे टूपाक, निप्सी। इस ट्रैक की हुक लाइन थी वो चौबर दे चेहरे उते जिसका मीनिंग है कि सिद्धू के जो चेहरे पे नूर है यानी जो चमक है वो सिद्धू से कह रही है कि तेरा तो जवानी में जनाजा उठ जाएगा जो इतना तू चमक रहा है। में जितनी अच्छी साउंड करती है उतनी रियल लाइफ में बहुत डरावनी साउंड करती है। और ऐसा ही हुआ 2022 29 मई को सिद्धू मूसेवाले को गोली मार के उनकी हत्या कर दी, जिसे सुनकर किसी को भी यकीन नहीं हो रहा था। सबको लग रहा था कि ये अफवाह है और ये सच था और सिद्धू मूसेवाला अब हमारे बीच में नहीं रहे। जब से हमने ये न्यूज सुनी हमारे दिमाग में वही चल रहा था क्योंकि हमने कभी ऐसा होते हुए सुना ही नहीं कि किसी सुपरस्टार को गोली मार के उसकी हत्या कर दी। बहुत ही बुरा लगा हमें ये सुन के और अंदर से भी बहुत अजीब सा फील हो रहा है। वी लव्ड हिम, वी लव्ड हिज वर्क। सिद्धू पाजी वॉज अ लेजेंड एंड ही इज अ लेजेंड। हमें लगता नहीं कि कोई और भी सिद्धू मूसेवाले की जगह ले सकता है और उनके जैसे ट्रैक्स बना सकता है। ही इज वन ऑफ अ काइंड और बहुत दुख होता है ये सोच के कि अब हमें उनके तरफ से कोई भी गाने सुनने को नहीं मिलेंगे और ये बात हमें और भी डरा देती है। सिद्धू मूसेवाले ने जितने भी गाने बनाए वो सारे वन ऑफ अ काइंड लेजेंडरी एंड रेवोल्यूशनरी ट्रैक्स थे। ही चेंज द सीन, ही चेंज द इंडस्ट्री, ही चेंज द वे पीपल वर लिसनिंग टू पंजाबी म्यूजिक। थैंक यू सो मच सिद्धू मूसेवाला फॉर एवरीथिंग यू हैव डन। वी लव्ड यू, we will love you, you stayed in our hearts and in our playlists and you will stay in our heart and in our playlists forever. Rest in peace the legend Sidhu Moosewala.